الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما حاضرین گرامی قیامت کی بڑی علامتوں کے سلسلے میں سب سے پہلی بات جو واقع ہونے والی ہے رونما ہونے والی ہے وہ ہے فتنہ دجال دجال جو لفظ ہے اس کے معنی ہیں بہت بڑا دھوکے باز دجال بہت بڑا مکار بہت جھوٹ بولنے والا تو بہت بڑے جھوٹے دجال اور مکار کو کہا جاتا ہے دجال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے 30 دجال آئیں گے یعنی بڑا دجال مسیح الدجال کے ظاہر ہونے سے پہلے چھوٹے چھوٹے 30 دجال آئیں گے عربی زبان میں کبھی 30-70 کثرت کے لیے بھی بولا جاتا ہے زیادہ تعداد کے لیے بھی کہا جاتا ہے تو بڑا دجال کے ظاہر ہونے سے پہلے چھوٹے چھوٹے دجال بہت آئیں گے اور دجال کے معنی ہیں بہت بڑا دھوکے باز بہت بڑا جھوٹا مکار بڑی صفائی کے ساتھ جھوٹ بولیں گے دنیا والے باور کریں گے یقین کر لیں گے دجال تقریباً جو ہوں گے یہ اپنے آپ کو نبی کا بھی دعوے دار ہوں گے اور نبی کے دعوے دار کا مطلب یہ ہے کہ بہت ساری غائبی باتیں اور غائب دانی کا دعویٰ کریں گے جیسے نبیوں کے پاس وحی آتی ہے اور نبیوں کی بات من و عن مانی جاتی ہے تو ایسے ہی لوگ ان کو بھی من و عن تسلیم کریں گے ان کی باتوں کو مانیں گے اور ان میں وہ غرور تکبر جیسے معاملہ اپنے آپ میں اتنا بھروسہ کہ فلاں آدمی ہی سب کچھ کر رہا ہے اور میں ہوں تو میرے ذریعے سے ہی سب کچھ ممکن ہو رہا ہے تو یہ خیال ان کے پاس آئے گا دجال کے پاس اور سب سے بڑا جو دجال ہوگا اس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدم علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر قیامت کی صبح تک کا سب سے بڑا فتنہ دجال کا فتنہ ہوگا فتنہ دجال یہ سب سے بڑا فتنہ ہوگا اتنا بڑا فتنہ ہوگا کہ اس کے فتنے میں مبتلا ہونے والے سب سے زیادہ عورتیں ہوں گی فتنہ اتنا عام ہوگا کہ ہر گھر کی عورتیں اس کے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گی یہاں تک کہ توحید پرست مردوں کو اپنی عورتوں کو زنجیروں سے باندھ کے رکھنا پڑے گا تو ہی وہ محفوظ رہیں گی اور اگر ان کو چھوڑ دو فتنے میں جا کے مبتلا ہو جائیں کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کو ایسی طاقتیں دے گا کہ وہ آسمان کو کہے گا بارش برسا شروع ہو جائے گا سوکھی ندیاں ہیں وہ کہے گا کہ ندیاں بہ جا بس پانیوں سے لبالاب ہو جائیں مرے ہوئے لوگوں کو زندہ کر کے دکھائے گا وہ حقیقت میں شیطان آئے گا آدمی تو مرا ہوا زندہ نہیں کر پائے گا شیطان کسی کے پاس اس کے باپ دادا پردادا ان کی بھیس میں آ کر کہے گا کہ دیکھو میں تمہارا پردادا ہوں یہ تمہارا رب ہے مان لو ایک ہاتھ میں جنت رکھے گا باغ رکھے گا ایک ہاتھ میں جہنم رکھے گا آگ رکھے گا
तो ये बाग और आग देखकर लोग परेशान हो जाएंगे। जो उसको मानने वाले होंगे उसको वो बाग में दाखिल करेगा जो हकीकत में जहन्नम है, आग है, और जो उसके ना मानने वाले उसको वो आग में दाखिल करेगा वो हकीकत में बाग है। अल्लाह ताला उसको ये चंद सलाहियतें देगा, क्यों? आजमाने के लिए, लोगों की आजमाइश के लिए, क्योंकि इसका फितना सबसे बड़ा फितना होगा। दज्जाल के ताल्लुक से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को चौकन्ना किया, बाखबर किया कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, हर नबी मा मिन नबिय्यिन इल्ला व अंदर कौमहु, हर नबी ने अपनी कौम को मसीहुद्दज्जाल से डराया है। और दज्जाल का के देखो, फइन्नहु अवर, दज्जाल काना होगा और तुम्हारा रब काना नहीं है। दज्जाल के काना होने का मतलब लोगों में गलतफहमी है और वीडियो बनाकर लोग डालते हैं कि ये लोगों को पता नहीं चलेगा, ये अल्लाह की मर्जी है, अल्लाह जब चाहेगा वो जाहिर होगा कि एक आंख वाला एक पैदा हो गया है। हाँ, दज्जाल की एक आंख नहीं होगी, दोनों आंखें होंगी, लेकिन उसकी दाहिनी आंख पितकी हुई होगी, खराब होगी। नबी ने मिसाल देते हुए फरमाया कि बड़ा सा एक अंगूर जो सड़ जाए और उसको दीवार पे मार दो जैसे पितक जाता है, वैसी उसकी दाहिनी आंख पितकी हुई होगी और उसकी बाएं आंख ये सही होगी। ऐसा नहीं कि वो एक आंख वाला होगा, काना होगा। इसको कहा जाता काना वो है, यानी अंधा वो है जिसकी दोनों आंखें नहीं है, काना वो है जिसकी एक आंख है और एक नहीं है। और उसकी पेशानी पे लिखा हुआ होगा काफिर। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, यक़रअुहा कुल्लू मोमिन, हर मोमिन उसको पढ़ेगा, कारी औ गैर कारी, चाहे वो अनपढ़ हो, जाहिल हो या पढ़ा लिखा हो, मोमिन उसकी पेशानी पे पढ़ लेगा ये काफिर है। कितनी भी तकलीफ दे मोमिन को, वो मानने के लिए तैयार नहीं होंगे और मोमिन को मारेगा, पीटेगा, बहुत तकलीफ देगा। लेकिन जो उसमें इस्तेकामत दिखाया और जो साबित कदमी दिखाएगा वही कामयाब होगा, वही कामयाब होगा। दज्जाल पैदा नहीं होगा, बल्कि ऑलरेडी दज्जाल पैदा किया हुआ मौजूद है। अब सवाल यह पैदा होता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के बारे में इतना डराया तो क्यों कि इतना डराया? सहाबा कहते हैं कि एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर से लेकर असर तक, फिर असर से लेकर मगरिब तक, मगरिब से फिर ईशा तक, ईशा के बाद रात देर तक, फिर हम लोग जाके सो गए, फिर फजर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डराना चौंकाना शुरू किए। यहां तक कि हम लोग तो डर गए कि शायद दज्जाल अभी आ गया, खजूरों के बागात में हम लोग फजर के बाद ढूंढने निकले। तो नबी ने मुस्कुराकर कहा कि देखो जी, अगर दज्जाल मेरी मौजूदगी में आ जाए मैं उससे निमट लूंगा, मैं काफी हूं उसके लिए, और अगर मेरे बाद आए, हर आदमी अपना जिम्मेदार है। अब दज्जाल तो नबी की जिंदगी में आया नहीं, अब क्या होगा? हर मोमिन, हर आदमी अपना जिम्मेदार है। इसीलिए नबी ने फरमाया, हर नमाज की हर रकात के तशहुद में दज्जाल के फितने से पनाह मांगो, मिन फितनतिल मसीह दज्जाल, हर नमाज में पढ़ते हैं। और नबी ने इतना चौकन्ना किया है तो हमें भी दज्जाल के फितने से चौकन्ना रहना है। दज्जाल इस वक्त कहां है? दज्जाल तो है लेकिन कहां है इस वक्त? इसके ताल्लुक से आइए हम मालूम करते हैं। सही मुस्लिम की एक लंबी रिवायत है, सही मुस्लिम की रिवायत है, रावी हदीस हजरत फातिमा बिनत कैस और इसी तरह से नवास बिन समान रजी अल्लाह ताला अन्हु, ये दोनों रावी हैं और नबी के जमाने के खवातीन भी मस्जिद में आकर दर्स हासिल किया करती थी, इल्म सीखती थी। कि वो कहती है फातिमा बिनत कैस कि मैं मस्जिद गई और औरतों की पहली सफ और मर्दों के सबसे आखिरी सफ। नबी के जमाने में ऐसा होता था कि मर्दों के बाद बच्चे, बच्चों के बाद औरतों की सफ हुआ करती थी।
तो कहा क्या औरतों की पहली सफ में था, अल्लाह के रसूल की तरफ से ऐलान हुआ, अस्सलातु जामिया, खास बात की बात होती थी, अल्लाह के रसूल ऐलान करते थे, अल्लाह के रसूल की तरफ से ऐलान हुआ कि लोगों जमा हो जाओ, सब लोग जमा हो गए, इसमें मैं भी जमा हो गई। फिर उसके बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा एकदम खुशी से खिला हुआ था, आप मुस्कुरा रहे थे, आप मिंबर पे तशरीफ रखी, तशरीफ रखने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो ये तमीमुद्दारी एक सहाबी हैं, अभी अभी इस्लाम कबूल किए हैं, तमीमुद्दारी, इससे पहले वो क्रिश्चियन थे, ईसाई थे, अभी इस्लाम कबूल करके आए हैं, इन्होंने अपना आंखों देखा हाल बयान किया है, इन्होंने अपना आंखों देखा हाल आप बीती बयान की है, जिसको कि मैं तुम लोगों के सामने अल्लाह की वही के जरिए से रखा करता था, मैंने तो देखा नहीं, मैंने ना देखा ना किसी से सुना, अल्लाह ने मुझे बताया और जो मैंने तुमको वही के जरिए से बताया उसकी तस्दीक ये तमीमुद्दारी अपनी आप बीती से कर रहे हैं। नबी खुश इसलिए थे कि अल्लाह ने मुझे जो बताया ये जो गैब की बात थी अब उसकी तस्दीक हो रही है कि एक आदमी जिसने अपना हाल बयान किया, अपना वाकया बयान किया, तमीमुद्दारी ने जो बयान किया, कहा कि देखो मैंने तुमको बहुत पहले ही बयान किया, तमीमुद्दारी ने कहा कि हम लोग दो कबीला लखम और जुदाम ये दो कबीले के हम तकरीबन 40 लोग समंदर के सफर के लिए निकले, एक महीना हम लोग समंदर में मौज मस्ती करते रहे, बस खाने पीने का सामान ले लिए, समंदर में कश्ती को छोड़ दिए, हवा जिस तरफ हुई चले, बस इधर चलो उधर चलो, हमको क्या है, हमको तो बस इंजॉय करना है, खाने पीने का सामान मौजूद है। एक महीने के बाद हमारी कश्ती एक आइलैंड में जाकर रुकी, एक जजीरा, वहां जाकर रुकी, खुशकी हम लोगों को एक महीने के बाद मिली, तो हमने सोचा चलो भाई उतरते हैं आराम कर लेते हैं, कुछ लकड़ियां वकड़ियां चुन लेते हैं, जो भी करना कर लेते हैं, और वक्त उस वक्त बस मगरिब का वक्त हो रहा था, हम लोग अंधेरा छा रहा था, मगरिब का वक्त हो, सूरज गुरूब हो चुका था, लेकिन थोड़ा सा उजाला अभी था, जैसे सूरज गुरूब होने के मगरिब के बाद होता है, थोड़ा उजाला है, अंधेरा भी छा रहा है, हर आदमी दो चार आदमी एक ग्रुप बना लिए हैं, अकेला रहने के बजाय दो चार आदमी के ग्रुप हो, टेंट लगाएंगे, हम लोग तकरीबन 4-5 लोग थे, तमीमुद्दारी का कहना, हम लोग 4-5 लोग थे, जगह ढूंढ रहे थे, इतने में हमने दूर से देखा कि एक औरत की जैसी है लेकिन चेहरा नहीं दिख रहा है, पिछला हिस्सा दिख रहा है, पिछला हिस्से में इतने बड़े बड़े बाल हैं कि सर से लेकर पैर तक बाल से पिछला हिस्सा एकदम ढका हुआ है, इतने बाल बड़े बड़े एकदम काले बाल से पिछला हिस्सा ढका हुआ है। हम तो चौंक गए, एकदम डर के बारे में चौंक के रुक गए, पता नहीं कोई जिन्नी है कोई शैतानी है, अभी इस्लाम कबूल नहीं किए थे ना, शायद कोई जिन्नी होगी कोई शैतानी है, हम तो डर गए। डरते ही उस औरत ने बात किया, कहा कि तुम लोग अरब से आए हो, कहते हाँ, तुम्हारा नाम ये है, हाँ ये नाम है, हम तो और डर गए, ये तो पक्का जिन्नी ही है शैतानी है, हमारा नाम भी बता रही है, कहां से आए वो भी बता रहे हैं, तो हमने डरते डरते पूछा कि तुम कौन हो, उसने कहा कि अनल जस्सासा, मैं एक स्पाई हूं, जासूस हूं। कि यहां किसकी जासूसी कर रहे हो, ये तो आइलैंड है, कोई नहीं, आबादी नहीं, यहां ना कोई हुकूमत है, ना गवर्नमेंट है, ना आवाम है, उसके लिए जासूसी होती है, तुम किसकी जासूसी कर रही हो। तो उसने कहा मेरे साथ चलो, अब हम मरता क्या ना करता, डरते डरते चले उसके साथ। थोड़ी दूर जाने के बाद उसने कहा कि देखो वदालिका दायर, वो देख रहे हो एक बहुत बड़ा महल है, हाँ महल तो है, कहा कि उस महल में एक आदमी है, उसने तुम्हें बुलाया है, उसी की जासूसी में कर रही हूं कि अरब के लोग इस जजीरे में आए तो उनको पकड़ के लाना उनके पास, ये मेरा काम है, चलो तुम अरब से आए हो। उसके बाद ये कहते हैं तमीमुद्दारी, हम 4-5 लोग उसमें दाखिल हुए, उस महल में दाखिल होते ही हमने देखा एक बहुत
ताकतवर इंसान, देखने में वो नाटा है, यानी बहुत ऊंचा नहीं है, नाटा है, पस्त कद है, सीना बहुत चौड़ा है, और इतनी ताकत अल्लाह ने उसको दी है, जंजीरों से बांधा हुआ है। और भी कैसे, जैसे हाथ पैर और गर्दन, हाथ पैर और गर्दन को जंजीरों से बांध दिया गया, वो सीधा नहीं है। इसी हालत में वो एक छलांग लगा रहा है, आसमान तक जा रहा, वहां से नीचे आ रहा है, कुछ नहीं हो रहा उसको, इतनी ताकत उसको है, जंजीरों से बांधा हुआ है, इसे छलांग लगा रहा है आसमान और जमीन के बीच में। हम लोगों को देख के रुका, रुकने के बाद कहा कि तुम लोग अरब से आए हो ना, कि हां, अगर तुम्हारा ही इंतजार था, बस मुझे एक तीन चार सवालात के जवाब दे दो, तीन चार सवालात के जवाब दे दोगे मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा और तुम यहां से चले जाओ, तुमको कोई तकलीफ नहीं देना है, मुझे तीन चार सवालात के जवाब चाहिए। यहां स्टॉप करते हैं, फिर कल शुरू करते हैं, नहीं शुरू करें, चार सवालात के जवाब दे दो और उसके बाद यहां से चले जाओ। उसने, इन लोगों ने पूछा कि भाई ठीक है, सवालात के जवाब बताओ, सवाल क्या है। पहला सवाल उसने किया कि एक शाम में, मुल्के शाम में एक खजूर के बहुत बड़ा बाग है जिसका नाम है बैसान या बीसान, बैसान या बीसान, एक बहुत बड़ा खजूर का बाग है मुल्के शाम, सीरिया में, सीरिया में है। जरा बताओ कि उस खजूर के बाग में खजूर लगते हैं। उसने कहा क्या, इन लोगों ने कहा हाँ खजूर तो बहुत लगते हैं। दज्जाल ने कहा एक जमाना आएगा उसके सारे खजूर खत्म हो जाएंगे और उस बाग में खजूर नहीं लगेंगे। दूसरा सवाल उसने किया कि बुहैरा तबरिया, ये भी मुल्के शाम में है, बुहैरा तबरिया यानी तबरी, इमाम इब्ने जरीर तबरी, आपने सुना होगा तबरी, वहां तबरी एक इलाके का नाम है, वहां एक झील है, एक छोटा सा समंदर है जिसको कहा जाता है बुहैरा, बहर समंदर, बुहैरा छोटा समंदर। कहा कि बुहैरा तबरिया में पानी है। हाँ, क्या बात करते हो, समंदर में पानी नहीं होगा तो क्या होगा, बहुत पानी है। कहा कि एक जमाना आएगा सारा पानी खत्म हो जाएगा, सारा पानी। और अहले इल्म ने लिखा कि याजूज माजूज की कौम जब वहां से गुजरेगी सारा पानी खत्म कर देंगे, सारे के सारे चट कर देंगे वो लोग, ऐसी खतरनाक कौम होगी याजूज माजूज, क़यामत की बड़ी अलामतों में से वो भी इंशाल्लाह, उसका भी तस्करा आएगा। तीसरा सवाल कहा कि देखो एक नहर है मुल्क शाम में, सीरिया में, जिसका नाम है जगर, जगर। और आप ये बात जरा यहां रुक के सोचें कि सीरिया के साथ कयामत की अलामतों का बड़ा गहरा ताल्लुक है। सीरिया शाम, दज्जाल भी उधर ही आएगा, महदी का जहूर भी उधर से ही होंगे, कयामत के महशर भी वहीं पर कायम होगी और वहीं से कयामत के आगाज भी हो, हर चीज। देखो मुल्क शाम, सीरिया की बड़ी अहमियत है, मक्का और मदीने के बाद इस्लाम की सबसे ज्यादा अहमियत वाली सरजमीन है मुल्क शाम, जहां पर बहुत सारे अंबिया का मस्कन रहा है। नहर जगर, कहा के देखो ये जगर जो एक झील है, एक नदी है, क्या उस नदी में पानी है और उस पानी से क्या लोग बागों की सिंचाई करते हैं, क्या कर रहे हैं। एक जमाना आएगा कि ये भी सूख जाएं और लोगों को खेती बाड़ी करने के लिए कोई पानी नहीं मिलेगा, कुछ भी पानी नहीं मिलेगा, लिहाजा लोग परेशान होंगे। आखिरी सवाल उसने किया, चौथा सवाल और आखिरी सवाल ये है, कहा कि अरबों में एक नबी आने वाले थे, आए हैं, मैं इसीलिए इंतजार में हूं अरब के लोगों का कि आखिरी नबी अगर आ गए तो आखिरी जमाना शुरू हो गया, तो मुझे अल्लाह ताला बहुत जल्द यहां से निकाल देगा, आखिरी जमाना शुरू हो जाएगा। कि हां नबी तो एक आए हैं। अब वो तमीमुद्दारी के दिल में बात आ गई, हां वो तो नबी बारे में बता रहे थे, यहां ये बता रहा है, तो बिल्कुल सही बात है, ये इस्लाम तो मुझे कबूल करना चाहिए। वहीं पर उनके दिल में इस्लाम के ताल्लुक से बात बैठ गई, अगर नबी तो आए हैं। अगर लोगों ने क्या किया है, कुछ लोगों ने माना है, कुछ लोगों ने इनकार किया है। कहा कि जिन लोगों ने माना है अच्छा किया है, उनकी ताबेदारी करनी ही अच्छा है,
हाँ, ये चार सवालात के बाद इन लोगों ने पूछा, अच्छा ये तो बताओ कि तुम कौन हो, तुम कौन हो ये तो बताओ। उसने कहा अना दज्जाल, मैं दज्जाल हूं। तो दज्जाल अब है कहाँ है? समंदरों के बीच में आइलैंड में है। कहाँ है? देखो आज साइंस टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की करने के बावजूद आप गूगल से पूछो कि भैया बता दो कि फुला देहात की फुला गली का क्या नाम है, वो बता देगा। चप्पे चप्पे के बारे में क्या क्या कैमरा फिट किए हैं। लेकिन अल्लाह का करम देखो, एक मुजजा देखो कि दुनिया कितनी तरक्की कर जाए, अल्लाह ना चाहे तो कुछ नहीं हो सकता है। दज्जाल की जगह इतनी बड़ी बिल्डिंग है, इतना बड़ा उसका महल है, ये सब आइलैंड है, आज तक किसी कैमरा ने इसको निकाला नहीं है। आज तक किसी गूगल को पता नहीं चला है। ये अल्लाह का बड़ा करम है मेरे भाइयों, क्योंकि इसको अल्लाह तबरक तआला ने बयान किया। देखो जब अल्लाह की मर्जी होगी अल्लाह ताला जाहिर करेगा। बहुत सारे लोग कहते हैं ये जो बरमूडा ट्रायंगल है वहां जाते जहाज गुम हो जाता है, फला ये हो जाता है, लोग गुम हो जाते हैं, खींच लेते हैं, वहां दज्जाल है। कोई जरूरी नहीं है, कोई जरूरी नहीं है। हाँ, समंदरों के बास इलाके ऐसे होते वहां, यानी उसके जो ग्रेविटेशन ऐसी होती है कि किसी को वो शक करने की ताकत रखता है, हो सकता है उसकी वजह से किसी चीज को शक कर लें, जज्ब कर लें। जरूरी नहीं है कि वहां पर दज्जाल हो, आज तक किसी को पता नहीं चला। लेकिन अल्लाह ताला की जब मर्जी होगी अल्लाह उसको वहां से निकालेगा। उसने खुद कहा जब आखिरी नबी आ गए, अब अल्लाह बहुत जल्द मुझे यहां से निकालेगा, और जब मैं निकलूंगा सारी दुनिया के चप्पे चप्पे में जाऊंगा। और कहा कि मेरी उम्र सिर्फ 40 दिन, मेरी उम्र सिर्फ 40 दिन की होगी। जब अल्लाह मुझे यहां से आजाद करेगा तो मेरी उम्र 40 दिन की होगी। बस 40 दिन में से एक दिन एक साल के बराबर होगा, दूसरा दिन एक महीने के बराबर, तीसरा दिन एक हफ्ते के बराबर, और बकिया अय्याम ऐसे अय्याम की तरह। और ये 40 दिन में मतलब एक साल एक महीना और चंद दिन ले लो, या दो महीना मान लो, एक साल दो महीना तकरीबन, तो इतने में वो सारी दुनिया के चप्पे चप्पे में जाएगा। कोई जगह ऐसी नहीं जिसको वो छोड़ेगा, और हर एक को फितने में मुब्तला करेगा, तकलीफ देगा, परेशान करेगा। उसके मानने वाले छेले छंटे बहुत ज्यादा हो जाएंगे। सबसे ज्यादा यहूद के पैरोकार यहूदी होंगे। और नबी ने फरमाया उनके सरों पे हरे कलर की टोपियां होंगी, अलैहिमुत्तयालिसा, हरे कलर की टोपियां होंगी। यहूद टोपी पहनते हैं, मैं आपको बता देता हूं, यहूद टोपी ऐसे पहनते हैं। मुसलमानों में से बहुत सारों को देखोगे कि टोपी ऐसे पहनते हैं, ये यहूद की टोपी पहनने का तरीका है। सहाबा के बारे में तिर्मिजी की रिवायत है, सहाबा की टोपियां सरों से चिपकी हुई होती थी, यानी सामने आपके बाल नहीं दिखना चाहिए, हाँ सरों से चिपकी हुई होती थी, ये सहाबा के टोपी पहनने का तरीका है। यहां छोटी सी पहन लेना यहूद का तरीका है। और आप समझते हैं कि मुसलमानों में इख्तलाफ है, यहूद में नहीं, यहूद में भी बहुत इख्तलाफ है, उनके भी 12 कबीले हैं, 12 इख्तलाफात हैं। कुछ लोग हैट पहनते हैं काले कलर का, देखे होंगे काले कलर के हैट पहनते हैं, और कुछ लोग एक कैप पहनते हैं, पूरा स्कल कैप तो नहीं है, ये क्या कहूं मैं, ये ऊपर जो है थोड़ी सी एक ठीकरे की तरह पहनते हैं। उनमें भी इख्तलाफ है। तो इस तरह यहां पहनना, ये याद रखो ये गलत है, और ये यहूद का तरीका। नबी ने फरमाया उन पर ये टोपियां होंगी, यहूद सबसे ज्यादा, याद रखो। आज हम लोग ईसा अलैहिस्सलाम महदी के इंतजार में हैं, ईसा के इंतजार में हैं, वो आएंगे, इस्लाम का बोलबाला होगा। यहूद और शैतान के एजेंट अब जानते हैं कि दुनिया में एक इशू है, दुनिया में एक एजेंडा है जिसको कहा जाता है एलुमिनाटी एजेंडा। ये जो एलुमिनाटी है, ये एलुमिनाटी वाले असल में शैतान के परस्तार, और उनकी अलामत है ये,
आप देखेंगे बहुत सारे एक्टर्स और गाने वाले ये करने वाले उनके आखिर में ये होती, यानी ये सारे शैतान के परस्तार हैं, यानी ये शैतान की इबादत करने वाले हैं और आखिरी जमाने में इनका बड़ा जोर होगा। ये दज्जाल के इंतजार में है, यहूद भी दज्जाल के इंतजार में है और कैसे वो तैयारी कर रहे हैं, दज्जाल का फितना कितना खतरनाक होगा, इंशाल्लाह इसका जायजा हम कर लेंगे दुआ रब्बुल आलमीन से। अल्लाह तबरक तआला हमें और आपके दज्जाल के फितने से महफूज रखें, आमीन। सुभानकल्लाहु व हमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।